ये एक छोटा सा पप्पी था। लोग कहते थे ये कुछ नहीं कर सकता। ना इसके हाथ मजबूत थे, ना जिंदगी आसान थी। फिर भी ये रोज ट्रैक्टर पर बैठकर जमीन से वफादारी निभाता रहा, क्योंकि इसका मालिक बीमार था और इस छोटी सी जान पर बड़ी जिम्मेदारी आ गई थी। धूप ने जलाया, थकन ने रुलाया, मगर इसने हिम्मत नहीं हारी। और जब फसल तैयार हुई, सब ने समझ लिया, मेहनत का कोई साइज नहीं होता। दिल बड़ा हो तो छोटी पाँव भी बड़ी कहानी लिख देती है।